हेलो फ्रेंड्स, ये मेरे पास एक लैपटॉप है। गेटवे गेटवे का लैपटॉप है। मॉडल नंबर इस तरफ से मिटा पड़ा है। i5 प्रोसेसर लगा हुआ है। जो ये लैपटॉप प्रॉब्लम में आया अपने पास, इसमें प्रॉब्लम है कि अगर पावर लगा रहे हैं तो 19 वोल्ट की शॉर्टिंग बता रहा है। शॉर्टिंग ये बता रहा है, 19 वोल्ट लगा रहे हैं, बंद हो रही है। तो ये लैपटॉप अपना, अब इसको खोलते हैं और चेक करते हैं कि इसमें क्या प्रॉब्लम है। तो हमारे इस बोर्ड में 19 वोल्ट की शॉर्टिंग है। तो इसको खोलते हैं, खोल के चेक करते हैं कि क्या प्रॉब्लम है, क्या सोल्यूशन निकलेगा। ये HDD जो इसका मॉडल नंबर है NV57H44u। गेटवे का NV57H44u, इसका मॉडल नंबर है। प्रॉब्लम इसमें 19 वोल्ट की शॉर्टिंग है। तो एक बार खोल के इसको चेक कर लेते हैं कि 19 वोल्ट कैसे क्या शॉर्ट है। और कुछ दिखेगा इसको लेगा। एक बार इसकी जो है इसको खोल के काट चाहिए। अब इसकी कैसे इसको खोलते हैं, तो जैसे कि हम इसको खोलते हैं, ये इसको खोलते हैं और इसको खोलते हैं। ये जो खुलता है लैपटॉप, पहले इसकी टच पैड खुलती है, फिर इसका कीबोर्ड निकलता है। एक आता है NE56R, सेम होता है। बोर्ड का थोड़ा डिफरेंस कुछ नहीं है, बोर्ड ऐसा सेम है। बस डिफरेंट यही है कि वो बोर्ड लगता है LA-6901P, इसमें लगा था 6901P। पार्ट नंबर है LA-6901P। डिफरेंट ये होता है कि इसमें LVD केबल होती है, छोटे साइज में होती है, उसमें थोड़ी मोटे साइज में होती है। और सेकंड, ये जैक वगैरह सारा सेम होते हैं, सिर्फ LVD का फ़र्क होता है। और यहाँ पे 2-3 जैक लगते हैं, किसी में ये जैक लगता है, किसी में ये लगता है, किसी में ये कार्ड के लिए लगता है। अलग अलग तरह के जैक लगते हैं। बस इस मॉडल में थोड़ा सा ये डिफरेंट है और कुछ नहीं, बाकी है मोस्टली सेम ही है। ये वाईफाई की तार निकाल देते हैं यहाँ से, ताकि खोलने में कोई प्रॉब्लम ना आए हमारे को। इस तार को बाहर निकाल देते हैं, इस स्क्रू को खोल देते हैं यहाँ से। इस वायर को निकाल देते हैं, इसको निकाल देते हैं, इसको स्पीकर इसके फटे पड़े हैं दोनों पहले से, स्पीकर फुली खत्म। तो ये हमने इसका बोर्ड को निकाल लिया बाहर। इसकी बॉडी को साइड में रख देते हैं। ये बोर्ड निकल के हमारे हाथ में आ चुका है। तो इसका DC जैक देख लेते हैं अपने पास पड़ा कि नहीं पड़ा।
डीसी जैक नहीं है तो डीसी जैक बनाना पड़ेगा कि इसका डीसी जैक जो इसकी ये चीज़ होगी, ग्राउंड ये दोनों वायर है, तो ये पॉजिटिव है, इन पॉजिटिव को यहाँ पे लगा देंगे, यहाँ पे लग रहा है, यहाँ पे लग रहा है। ओके, तो डीसी जैक नहीं है तो हमारे पास इसको करना पड़ेगा कुछ ना कुछ। तो 19 वोल्ट की वायर लगा लेते हैं, इसके रैम को निकाल देते हैं छोटी में, फैन को खोल देते हैं। हीटसिंक पे इसके थोड़ा जहाँ पर है ये हमारा सीपीयू निकल गया बाहर। अब बोर्ड रह गया अपने हाथ में। ये बोर्ड का ये निकाल देते हैं सीमो सेल को। अब एक बार फिजिकली देख लेते हैं इसको, फिजिकली कुछ समझ में आए तो। ये जो शॉर्टिंग बता रहा है अपने 19 वोल्ट की शॉर्टिंग बता रहा है, यानी डीसी इन 32। ओके 32 मीटर 0 है, 32। ओके, तो मतलब ये है कि कोई पीएफ शॉर्ट है, बट वो पूरी तरह शॉर्ट भी नहीं है और पूरी तरह ओपन भी नहीं है। पूरी तरह शॉर्ट है कोई पीएफ, पूरी तरह शॉर्ट नहीं है, थोड़ा सा शॉर्ट है, यानी 32 ओम की रेजिस्टेंस उसके अंदर अभी बाकी है। तो इसको एक बार डायरेक्ट करते हैं, मशीन को करते हैं हम 0 पे अपनी पे, और एक बार पावर लगा के चेक करते हैं इसमें क्या बता रहा है। तो ये हमने पावर लगाई है, ये हमने इसमें 3 वोल्ट दिए तो 1.6 एम्पीयर उठा रहा है। तो एक बार इसको थोड़ा सा सर्विस फैन इसको साफ करवा लेता हूँ मैं। तो ये हम अब चेक कर लेते हैं। ये 1.6 एम्पीयर ले रहा अभी शूटिंग पे। प्राइमरी मॉसफेट इतना हीट नहीं है, थोड़ा थोड़ा हीट है, तो मतलब बोर्ड के अंदर शूटिंग मिलेगी कोई ना कोई। तो एक बार चेक करते हैं आराम से। यहाँ पे अभी तक कुछ हीट नहीं दिखा। ये हमने 2.3 एम्पीयर दे दिया इस पे लोड नहीं।
जो हमारे को ओके, ये मॉसफेट शॉर्ट बता रहा है अभी। मैंने काफ़ी केस किए हैं, ये मॉसफेट शॉर्ट हो जाता है कभी कभार, ये वाला। इस मॉसफेट को हम निकाल देते हैं एक बार निकाल के चेक करते हैं। इसको निकाल के एक बार साइड में रखते हैं। तो इसके बाद में चेक करते हैं। ये हमारी छोटी निकल चुकी है जी। ये मॉसफेट है ये PQ40। ये जो PQ40 मॉसफेट है, ये शॉर्ट हमारा। तो इसका हम एक बार डाटा शीट में चेक कर लेते हैं। 6901P JD पासवर्ड खोलते हैं। टेलीग्राम पे ये चैनल है JD पासवर्ड करके, ये मेरा चैनल है। इसमें बायसे वगैरह और डाटा शीट बोर्ड व्यू वगैरह शेयर करता हूँ मैं, जो मेरे पास अवेलेबल होते हैं। ये जो PQ40 ये मॉसफेट लगा है अपना, ये आईसी है। आईसी का जो नंबर है PU9। इस आईसी से कनेक्टेड है ये मॉसफेट। और जो ये मॉसफेट काम कर रहा है यहाँ पे, ये अपना मॉसफेट है। इसमें 1.05 वोल्ट जाती है, जो होती है VCC की जो वोल्टेज है वो यहाँ से है इस पे मॉसफेट पे जो जाती है। और दूसरी साइड में कॉइल की यानी इस तरफ जो वोल्टेज निकालता है ये, तो ये यहाँ से शॉर्ट होने के कारण डायरेक्ट हो चुका है मॉसफेट। तो इस मॉसफेट को हमारे को चेंज करना पड़ेगा। ये मॉसफेट लगा हमारा 4406। इसमें तो हमारे को मॉसफेट मिला नहीं, तो हम लोग हमारे पास एक डब्बी पड़ी है, इसमें देख लेते हैं। ये मॉसफेट हम लगा रहे हैं यहाँ पे। एक बार इसको फिजिकली चेक कर लेते हैं कि मॉसफेट सही है कि ख़राब है। फिजिकली तो सही दिख रहा है, मीटर से चेक कर लेते हैं। ओके, ये मॉसफेट हमारा सही तरह दिखा रहा है कि हम सही है। इस मॉसफेट को हम लगा देते हैं इसकी। ओके, एक नंबर पिन इधर हो गई, एक नंबर कट इधर है, एक नंबर कट यहाँ पे मॉसफेट के। तो यहाँ से लगाना स्टार्ट करेंगे हम लोग। पिन एक नंबर वहीं पे रखेंगे। ओके, तो ये मॉसफेट हमारा लग चुका है। तो इस पे शॉर्टिंग देख लेते हैं बोर्ड में। शॉर्टिंग कोई नहीं है, कोई नहीं। यहाँ पे कुछ नहीं है, यहाँ पे कुछ नहीं है, यहाँ पे कुछ नहीं है। तो एक बार हम पावर लगा के चेक कर लेते हैं अपने, थोड़े से एम्पेयर दे के देख लेते हैं कि बोर्ड में कुछ प्रोसेस हुआ कि नहीं। ये मैंने 10 वोल्ट दे दी, 15, ये मैंने 19 वोल्ट दे दिए, बट यहाँ पे कुछ नहीं दिखा रहा। तो एक बार ऑन करके देखते हैं। ऑन कर रहा हूँ, ये ऑन हो गया है। एम्पेयर 0.9 उठा रहा है। 0.9 यानी हमारा CPU अभी तक रीड नहीं कर रहा। तो इसको निकाल देते हैं पावर को, और ये निकाल देते हैं वायर को, ये साइड में कर देते हैं। ये मॉसफेट था हमारा, ये वाला मॉसफेट, ये शॉर्ट था। तो एक बार इसका CPU वगैरह लगा के चेक कर लेते हैं, कहीं CPU वगैरह कुछ शॉर्ट तो नहीं हुआ। तो टेम्परेरी चेक करना हमारे को, परमानेंट तो फिट अभी करना नहीं है। तो इसके लिए एक बार थोड़ा सेटअप को इधर कर लेते हैं। मदरबोर्ड को ले लेते हैं।
तो मदरबोर्ड के लिए पहले एक बार इसको खोल देते हैं। स्पीकर को खोल देते हैं। स्पीकर वैसे भी टूटा पड़ा है इसका पूरा स्पीकर। कस्टमर से बात करनी पड़ेगी। कस्टमर तो यही कहेगा पहले भाई कि नहीं भाई ऐसे ही चला दो, बच्चों की क्लास चलती है ऑनलाइन, एक्स्ट्रा स्पीकर लगा लें। अगर ये स्पीकर लगाएंगे तो थोड़ा महंगा पड़ जाता है मार्केट्स में, 150-200 रुपए के जो छोटी बॉक्स वाले या फिर यूएसबी स्पीकर आते हैं वो यूज़ कर लेते हैं, वो चीज़ सही रहती है। तो इसमें एक बार हम पावर लगाई चेक कर लेते हैं अपनी, कुछ बना कि नहीं बना, कंफर्म हो जाएगा। ये पावर लगाई है, ऑन कर रहा हूँ। 180 एम्पेयर, 190, ओके। नहीं, बहुत ज़्यादा लोड ले रहा है ये। एक 160-170 एम्पीयर, ओके। तो एक बार डिस्प्ले केबल लगा के देखते हैं। नहीं, डिस्प्ले वगैरह कुछ नहीं कर रहा ये काम। एट्टी सेवन, नहीं। वन पॉइंट, जो मॉसफेट था अपना 1.1 दे रहा वोल्ट, इधर अपनी 19 वोल्ट है, ओके। तो ये तो सही लग रहा है। एक बार इसका प्रोसेसर चेंज करके देख लेते हैं। प्रोसेसर लगा इसका सेकंड जनरेशन में। तो ये नया प्रोसेसर लगाया हमने। एक बार इस पर चेक करते हैं क्या दे रहा है। ऑन किया, 58, 59, 60, 73, 71, 68, बंद हुआ मदरबोर्ड एंड रीस्टार्ट हुआ। 70, 71, 74, 76, ये हमारा डिस्प्ले आ चुका है। ये हमारा डिस्प्ले आ चुका है यहाँ पे। तो यानी इसका सीपीयू भी ख़राब हो चुका है, इसका प्रोसेसर भी ख़राब हो चुका है। जो 19 वोल्ट की शॉर्टिंग हुई है वो डायरेक्ट सीपीयू पे असर किया है इसके। ऑन कर रहा हूँ, ये हमारा डिस्प्ले आ जाएगा अभी। ये डिस्प्ले आ चुका है, बट इसका सीपीयू भी ख़राब हो चुका है, प्रोसेसर भी। तो कस्टमर से अप्रूवल लेनी पड़ेगी कि भाई तेरा प्रोसेसर भी ख़राब हो चुका है एंड मदरबोर्ड भी प्रॉब्लम हो चुकी है। i5 सेकंड जनरेशन में इसका सीपीयू है। तो एक बार कस्टमर से अप्रूवल लेते हैं कि क्या कहता है क्या नहीं कहता, फिर हम चेक करेंगे इसका बाकी सामान। तब तक वीडियो करते हैं स्टॉप।
ये हमारा जो हिस्ट्री वाला केस है, कस्टमर ने इसको अप्रूव कर दिया कि भाई मेरा लैपटॉप को रेडी कर दो। तो इसका हमने प्रोसेसर डाल दिया है। इसका ख़राब प्रोसेसर ये रहा, i5 सेकंड जनरेशन। तो इसका प्रोसेसर चेंज कर देते हैं और सेकंड इसका रेडी कर देते हैं इसको। इसके स्पीकर चलते नहीं होंगे या चलते होंगे तो फट के चलते होंगे। तो इसको एक बार हम टेम्परेरी पैक कर लेते हैं। इसका खराब प्लास्टर को यहाँ पे रखते हैं। ये स्क्रू तो ये सामान यहाँ पे इसका लग जाएगा, ये यहाँ पे लगेगा तो टच यहाँ पे लगेगी। ओके, तो पहले इसकी टच पैड के वायर को लगा देते हैं। तो इसका सामान एक बार लगा देते हैं, लगा के बाद चेक कर लेते हैं कि बंदे की स्पीकर की वायर रहेगी थी। स्पीकर लग गए हैं और माइक लग गया। तो कस्टमर को इसको बताया कि भाई तेरा सीपीयू भी ख़राब है और बोर्ड भी तेरा रिपेयर होएगा। तो कस्टमर बोला भाई सीपीयू कैसे ख़राब हो गया, दोनों चीज़ें तो नहीं होनी चाहिए ख़राब। वाह भाई, सीपीयू में जानी थी 1 वोल्ट तो चली गई 19 वोल्ट, तो सीपीयू बेचारा ख़राब ही होएगा। उस केस में सॉरी ब्रो, हम कुछ नहीं कर सकते। सीपीयू आपको चेंज ही करवाना पड़ेगा, तभी केस डन होएगा, अदरवाइज काम नहीं करेगा आपका ये। ये सर, ओके, गेटवे का लैपटॉप। ये सर, गेटवे एसर और गेटवे एसर, ये दोनों एक ही ब्रांड है, दोनों में सेम ही बोर्ड लग जाती है मोस्टली। ये भी वर्क चल रहा है लैपटॉप, अब शट डाउन हो चुका है। फंक्शन की F2, ये हम लोग इसकी बायस में चले गए। i5 सेकंड जनरेशन प्रोसेसर हमने इसमें लगा दिए। तो ये केस हो चुका हमारा डन। तो इसका लड़के को पैक करने को दे देते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग। लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें।